एक ऐसा जो सांप जो धोखे आपने से कभी शिकार नहीं करता देखा है। होगा। पूरी दुनिया में देख के ये एक हैरान रह ऐसा सांप जाओगे। है जिसकी लो इस पूंछ वीडियो में बिल्कुल देखो। मकड़ी जैसी है। ये है स्पाइडर टेल्ड हॉर्नेट वाइपर, एक ऐसा सांप जो शिकार नहीं ढूंढता, शिकार खुद इसके पास चला आता है। दरअसल इस सांप की पूंछ पर बनी होती है एक ऐसी डिजाइन जो दिखने में बिल्कुल मकड़ी जैसी लगती है, जिसे हिलाकर ये आसपास की चिड़िया को न्योता देता है। और जब मकड़ी देखकर चिड़िया खाने आती है तो चिड़िया को पता चलता है कि उसके साथ धोखा हुआ है, मगर तब तक उसका काम तमाम।